हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे हार्ट के बारे में और कार्डियक साइकिल इसमें कंप्लीट पढ़ेंगे। ये वीडियो थोड़ी सी अलग होने वाली है क्योंकि जब मैं ऑफलाइन कोचिंग में भी पढ़ाता हूँ तब मैं पूरी कार्डियक साइकिल का मतलब है कि उसमें सिस्टोल डायस्टोल की टाइमिंग, साथ में साउंड्स यानी हार्ट साउंड्स या हार्ट बीट, पूरा मैं उसमें एक ही में पढ़ाता हूँ। तो इस वीडियो के अंदर हम पूरा कंसेप्ट एक साथ पढ़ेंगे। हो सकता है कि वीडियो यूजुअल टाइमिंग से थोड़ी सी जो है बड़ी मिले आपको, और हो सकता है कि 2 पार्ट में भी हम इस वीडियो को करें। बट इस वीडियो के बाद में आपको कोई और कार्डियक साइकिल की वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो बोलते हैं ना फील, तो वो फील आपको इस वीडियो में आ जाएगी। चलिए पहले देख लेते हैं हार्ट का फुल डायग्राम। ये जो आपकी स्क्रीन पे डायग्राम है, ये एक प्रॉपर हार्ट का डायग्राम है। इसमें हमने अरोटा भी बना रखी है, पल्मोनरी आर्टरी भी बना रखी है, वेना कावा वगैरह सारी बना रखी है। मैं एक बार के लिए आपके लिए समराइज कर देता हूँ। ये जो पार्ट है ये है सुपीरियर वेना कावा, और इस पार्ट यानी इस ब्लड वेसल की कोई भी वॉल्व नहीं होती। रीजन क्या है कि ये ग्रेविटी के अकॉर्डिंग इसमें ब्लड का क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। तो एज ए रिजल्ट इसे कोई भी वॉल्व की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि वॉल्व बैक फ्लो को रोकती है, तो बैक फ्लो होने का चांसेस नहीं है क्योंकि नीचे जाएगा। इंफीरियर वेना कावा ये वाली है, और इसमें यहाँ पे आपको वॉल्व नजर आएंगी। तो ये जो है ये रही हमारी वॉल्व। इस वॉल्व का नाम आपके लिए नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट याद करना चाहें तो कर सकते हैं। स्टेशियन वॉल्व हम इसे बोलते हैं। ये राइट एट्रिया है, ये लेफ्ट एट्रिया है, और ये जो है ये अपनी ट्राइकस्पिड वॉल्व है। राइट एट्रिया और राइट वेंट्रिकल के बीच में ट्राइकस्पिड वॉल्व। राइट एट्रिया में एक और ब्लड वेसल आकर अपना ब्लड डालती है, और उसका नाम है कोरोनरी साइनस। अब कोरोनरी साइनस या कोरोनरी आर्टरी वो ब्लड वेसल्स हैं जो हार्ट की मसल से के पास ब्लड पहुंचाती हैं। कोरोनरी साइनस हार्ट की मसल से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वापस लेके आती है, राइट एट्रिया में डालती है। तो कोरोनरी साइनस ये यहाँ पे है, और इसकी जो ट्यूब की वॉल्व है उसे मैं बोलता हूँ थिबेसियन वॉल्व। वॉल्व हमारे लिए जरूरी क्यों है? क्योंकि कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि टोटल नंबर ऑफ वॉल्व्स बता दीजिए एक हार्ट में। तो टोटल नंबर ऑफ वॉल्व्स जो है एक हार्ट में वो 6 होती हैं। अभी हम गिन लेंगे। जैसे हमारे लिए एक स्टेशन वॉल्व होगी, दूसरी थिबेसियन होगी, एक ट्राइकस्पिड होगी, तो 3 तो ये हो गई है। ओके, इसके बाद में राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड है वो पंप होकर जाता है पल्मोनरी आर्टरी में। पल्मोनरी आर्टरी ये हार्ट के पास लेके जाएगी, तो ये यहां से चला लेफ्ट लंग के पास लेके चली जाएगी लेफ्ट पल्मोनरी आर्टरी, और राइट लंग के पास लेके चली जाएगी राइट पल्मोनरी आर्टरी। और यहाँ पे इसके बीच में हमें क्या मिलेगी? एक वॉल्व मिलेगी, जिस वॉल्व का नाम है सेमी लूनार वॉल्व। तो अभी तक 3 गिनी थी, चौथी वॉल्व ये हो गई सेमी लूनार वॉल्व। लंग्स के पास जब ये ब्लड पहुंचेगा तो जाहिर सी बात है कि ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है, लंग्स इसे ऑक्सीजनेटेड में कन्वर्ट कर देगा, और पल्मोनरी वेन्स के थ्रू ये ब्लड पहुंच जाएगा लेफ्ट एट्रिया के अंदर। तो पल्मोनरी वेन एक ये, एक ये, एक ये और एक ये, टोटल नंबर में 4 होती है, और कोई भी वॉल्व पल्मोनरी वेन्स में नहीं होती। उसका रीजन ये है कि डायरेक्ट ये अटैचमेंट होती है इसकी लंग्स और हार्ट के बीच में, तो वॉल्व की जरूरत नहीं पड़ती। तो यहाँ पे लेफ्ट एट्रिया के अंदर ब्लड जो है वो फिल हो जाता है। लेफ्ट एट्रिया से ये ब्लड जाता है लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये चला जाएगा ऐसे पीछे की तरफ से अरोटा। अरोटा आगे चलकर 3 में डिवाइड हो जाती है। ये वाला जो हिस्सा है वो है ब्रैकिसेफेलिक, ये वाला हिस्सा जो है वो लेफ्ट कॉमन कैरोटिड आर्टरी, और ये वाला जो है वो है लेफ्ट सबक्लेवियन आर्टरी। इसके बाद में पीछे से होते होते अरोटा जो है नीचे की तरफ जाएगी, जिसे मैं बोलता हूँ डिसेंडिंग अरोटा। अरोटा के पास में जो वॉल्व है वो है सेमी लूनार वॉल्व। तो ये 5वीं वॉल्व है। इसके अलावा जो एक और वॉल्व जो बच जाती है हमारे पास में वो है लेफ्ट एट्रिया और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में बाइकस्पिड वॉल्व। तो टोटल नंबर ऑफ वॉल्व्स कितनी हो गई हैं? 6 हो गई हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक बार फ्लो ऑफ ब्लड देखते हैं हार्ट के अंदर। तो अगर मैं फ्लो ऑफ
ब्लड की बात करूं तो चलिए शुरू करते हैं। टिश्यू से ब्लड पहुंचता है राइट एट्रिया में, राइट एट्रिया से ब्लड पहुंचता है राइट वेंट्रिकल में, इसके बीच में वॉल्व आती है ट्राइकस्पिड। राइट वेंट्रिकल से ये पहुंचता है लंग्स के पास, और लंग्स के पास किसके थ्रू जाता है? ये पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू जाता है। आर्टरी और वेन में क्या डिफरेंस होता है मैं फिर से बता देता हूं आपको। आर्टरी हार्ट से ब्लड अवे लेके जाती है और वेन टुवर्ड्स द हार्ट ब्लड लेके आती है। बस यही थंब रूल है और इनके स्ट्रक्चर में डिफरेंस होता है। कभी भी आर्टरी और वेन को ऐसे याद नहीं करना कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करने वाली आर्टरी और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करने वाली वेन्स, ये गलत रूल है। ये छोटी क्लासेस में बताने के लिए ठीक है, बट जैसे जैसे आप हायर स्टडीज में जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ऐसा नहीं है। ये इत्तेफाक की बात है कि आर्टरीज में ज्यादातर ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। आर्टरी का काम होता है कि हार्ट से दूर लेके जाना ब्लड। तो राइट वेंट्रिकल से लंग्स यानी दूर लेके जाना है तो कौन सी ब्लड वेसल यहाँ पे काम आएगी? यहाँ पे काम आएगी आर्टरी। और क्योंकि लंग्स के पास जा रहा है तो पल्मोनरी आर्टरी। और ये जो आर्टरी है इसके पास में ब्लड कैसा होगा? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। तो लंग्स और राइट वेंट्रिकल के बीच में हमारे पास हमें मिलेगी पल्मोनरी आर्टरी, और यहाँ पे जो मुझे वॉल्व मिलेगी वो वॉल्व है सेमी लूनर वॉल्व। ओके, लंग्स से आगे चलते हैं। लंग्स जो है इसको ब्लड को डीऑक्सीजनेटेड को ऑक्सीजनेटेड में कन्वर्ट कर देगा, और इसके बाद में ये सारा का सारा जो ब्लड है वो पहुंचेगा लेफ्ट एट्रिया में, और लेफ्ट एट्रिया में इसे कौन लेके आएगा? हार्ट के पास कौन लेके आता है? वीन। और लंग्स से लेके आ रहा है तो पल्मोनरी वीन। कोई भी वॉल्व जो है यहाँ पे मौजूद नहीं है। लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल ब्लड जाएगा, रास्ते में यहां पे कौन सी वॉल्व आएगी? बाइकस्पिड वॉल्व। ओके, लेफ्ट वेंट्रिकल से टिश्यू के पास में ब्लड पहुंचेगा, किसके थ्रू? ऑर्ट आगे थ्रू, और यहां पे कौन सी वॉल्व आएगी? सेमिलूनर वॉल्व। तो ये बेसिकली फ्लो ऑफ ब्लड हो गया। ये फ्लो ऑफ ब्लड समझना जरूरी क्यों है? क्योंकि इसी के बेसिस पे आगे जो इवेंट है वो समझने हैं। हमें ये पता है कि हमारा जो हार्ट है वो 72 टाइम्स बीट करता है। कितनी देर में? 60 सेकेंड्स में, यानी 1 मिनट में। अगर मैं 1 कार्डियक साइकिल का टाइमिंग निकालूं, अच्छा एक कार्डियक साइकिल मतलब ये पूरा रास्ता एक कार्डियक साइकिल कहलाता है। तो वो मुझे कैसे मिलेगा? वो मुझे मिलेगा 60 में डिवाइड कर दूं मैं 72 को, ठीक है। इसको मैंने बेसिकली इधर भेज दिया, लगभग आता है 0.8 सेकेंड। तो यानी कार्डियक साइकिल जो है वो एक 0.8 सेकेंड की होती है। इस 0.8 सेकेंड में क्या क्या इवेंट होते हैं तो ध्यान से सुनना। 0.8 सेकेंड में से 0.1 सेकेंड सबसे पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है, यानी एट्रिया में सिस्टोल आता है। 0.3 सेकेंड वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो यानी वेंट्रिकल में सिस्टोल आता है। ओके, 0.4 सेकेंड ना एट्रिया सिस्टोल करता है ना ही वेंट्रिकल सिस्टोल करता है, मतलब दोनों के दोनों रेस्ट पे हैं, तो जॉइंट डायस्टोल। डायस्टोल मतलब नो कॉन्ट्रैक्शन, सिस्टोल मतलब कॉन्ट्रैक्शन, ठीक है। टोटल टाइमिंग में देखो तो कि एट्रिया ने कितना सिस्टोल किया, एट्रिया ने सिस्टोल का टाइमिंग कितनी है? 0.1 सेकेंड है। तो बचे हुए टाइमिंग वो क्या करता है? वो आराम करता है। तो 0.7 सेकेंड वो क्या करता है? एट्रियल डायस्टोल, आराम करता है। 0.5 सेकेंड
0.3 सेकेंड वेंट्रिकल ने क्या किया, कॉन्ट्रैक्ट किया, तो 0.5 सेकेंड उसने क्या किया, आराम किया, यानी वेंट्रिकल डायस्टोल। ये कुछ पॉइंट्स और टाइमिंग आपको याद रखनी है। इसको सिंपल चार्ट में समझने की कोशिश करते हैं। तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ 0.1, ये 0.2, 0.3, 0.4वां सेकेंड, 0.5वां सेकेंड, 0.6वां सेकेंड, 0.7वां सेकेंड और ये 0.8वां सेकेंड। टाइमिंग थोड़े से समझना। बाहर का जो ये सर्कल है ये मैं बनाऊंगा एट्रिया के लिए। जब भी मैंने इसको ब्लू में शेड कर दिया मतलब यहाँ पे एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो 0.1 सेकेंड में एट्रिया क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। उसके बाद में कॉन्ट्रैक्ट होने की बारी 0.2 से लेकर 0.4 तक, इसे टोटल गिनोगे तो ये पूरा कितना बनता है, ये बनता है 0.3 सेकेंड। तो एट्रिया ने जैसे ही कॉन्ट्रैक्ट किया उसके बाद में एट्रिया रिलैक्स होना चला जाएगा और अब कॉन्ट्रैक्शन की बारी किसकी है, वेंट्रिकल की है। तो ब्लू मैंने शेड किया, ये वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन को दिखाता है। अंदर वाला जो है वो वेंट्रिकल और बाहर वाला एट्रिया को। शेडेड रीजन क्या दिखाता है, कॉन्ट्रैक्शन दिखाता है। क्या दिखाता है, कॉन्ट्रैक्शन यानी सिस्टोल दिखाता है। और अनशेडेड रीजन क्या दिखाता है, ये अनशेडेड रीजन है, ये क्या दिखाएगा, डायस्टोल दिखाएगा। तो ध्यान से देखोगे तो 0.1 सेकेंड जैसे ही वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ उसके बाद में इस टाइम पूरा एट्रिया क्या है, रिलैक्स है। तो एट्रियल सिस्टोल डायस्टोल देख लो आप 0.7 सेकेंड, तो 0.1 सेकेंड वो हुआ, बाकी के 0.7 सेकेंड उसने रिलैक्स किया। वेंट्रिकल को देखोगे तो वेंट्रिकल ने सिस्टोल कौन से सेकेंड में शुरू किया, 0.2वें सेकेंड पे, 0.2 सेकेंड पे स्टार्ट किया, 0.4 सेकेंड पे खत्म कर दिया अपना कॉन्ट्रैक्शन यानी सिस्टोल। और बाकी जो है वो क्या है, रिलैक्स है, 0.5 सेकेंड देख लीजिए, 1 2 3 4 5, 0.5 सेकेंड वो रिलैक्स है। दोनों के दोनों देख लीजिए, इसमें पूरा का पूरा कितना टाइम वो रिलैक्स्ड है, 0.4 सेकेंड रिलैक्स है। इसमें देख लीजिए 1 2 3 एंड 4, तो इसे मैं बोलता हूँ जॉइंट डायस्टोल। तो ये एक टिपिकल कार्डियक साइकिल के इवेंट्स हैं। तो 0.8 सेकेंड में से ये टाइम ड्यूरेशन में ये घटना घटती हैं, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब बात कर लेते हैं कि हमें हार्ट साउंड्स कैसे सुनती हैं। और हार्ट साउंड से भी इंपॉर्टेंट, और ये दोनों टॉपिक एक दूसरे से क्या होते हैं, रिलेशन में होते हैं, कि हार्ट बीट कैसे होता है, हार्ट जो है वो बीट कैसे होता है। सो हार्ट बीट सुन लीजिए जरा। SA नोड है, SA नोड से सिग्नल चलता है AV नोड के पास, AV नोड से सिग्नल चलता है बंडल ऑफ हिज के पास, बंडल ऑफ हिज से ये सिग्नल पहुंचता है परकिंजे फाइबर के पास। SA नोड से AV नोड के पास में सिग्नल पहुंचता है 0.1 सेकेंड के आसपास, और ये वही टाइमिंग है जिसमें एट्रिया जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। इस पूरी घटना में लगभग 0.3 सेकेंड का टाइम लगता है, और ये वो टाइमिंग है जिसमें वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करेगा। तो आपको इतना समझना है कि पहले एट्रिया ने कॉन्ट्रैक्ट किया और फिर वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया। हार्ट साउंड्स की अगर बात करें तो हार्ट साउंड्स को डीपली समझने के लिए हमें कार्डियक साइकिल प्रॉपर आनी चाहिए, कि एक बार के लिए भाई ब्लड कहाँ से कहाँ मूव कर रहा है, थोड़ा और ज़्यादा डिटेल में देखते हैं। वैसे हार्ट साउंड होती कितनी है, ध्यान से सुनना। देखो, हार्ट साउंड अगर तुम टोटल बात करोगे तो 4 साउंड्स होती हैं। सर हमने तो 2 ही पढ़ी हैं। देखो 2 पढ़ाई जाती हैं अकॉर्डिंग टू द सिलेबस ऑफ क्लास 12th। वैसे अगर हाई क्लासेस में जाओगे, मतलब मेडिसिन पढ़ोगे, तो 4 साउंड होती हैं। कौन कौन सी, लब होती है, डब होती है, S3 होती है और S4 होती है। तो हम उसकी बात करेंगे नहीं वैसे, बट लब और डब की बात हम फुल फ्लेज डिटेल मैनर में करेंगे। बात करते हैं साउंड्स में। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले शुरुआत करेंगे कहानी की जॉइंट डायस्टोल से।
जॉइंट डायस्टोल मतलब इस पर्टिकुलर कंडीशन के अंदर कोई भी कॉन्ट्रैक्शन नहीं कर रहा, ना एट्रिया कर रहा, ना ही वेंट्रिकल कर रहा है। इस मोमेंट पे क्या क्या चीजें है हार्ट में? इस मोमेंट पे जो ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व हैं वो ओपन है और सेमी लूनार वॉल्व्स क्लोज है। मुझे आपका पूरा फोकस चाहिए इस मोमेंट पे, क्योंकि ये समझना थोड़ा सा ज्यादा टिपिकल होता है। बना के देख लेते हैं। इस मोमेंट पे ये ट्राइकस्पिड और ये बाइकस्पिड वॉल्व जो है ये ओपन है और ये मेरा वेंट्रिकल है। सेमी लूनार वॉल्व जो है, मान लीजिए यहां से वो निकली, ये सेमी लूनार वॉल्व। देख लीजिए, मैं थोड़ा सिंपल डायग्राम बना रहा हूं ताकि ये ट्राइकस्पिड, तो ये सेमी लूनार वॉल्व, ये पूरी तरीके से क्या है, क्लोज है। यहां से ब्लड आ रहा है और ये ब्लड इस वॉल्व के खुले होने की वजह से वेंट्रिकल में भी जा रहा है। ठीक है, इसे मैं बोलता हूं पैसिव फिलिंग। वाई पैसिव फिलिंग? क्योंकि किसी तरीके की फोर्स का यहां पे यूज नहीं हो रहा। ठीक है, अब ऐसे नोड ने सिग्नल यहां से जनरेट किया, ये राइट एट्रिया की बात कर रहा हूं मैं। ऐसे नोड ने यहां से सिग्नल जनरेट किया, एवी नोड यहां पे है, सिग्नल यहां तक पहुंचा 0.1 सेकंड में, और ये जो एट्रिया है ये कॉन्ट्रैक्ट कर गया। ऐसे इसने फोर्स लगाई, जैसे ही इसने फोर्स लगाई ब्लड की मूवमेंट वेंट्रिकल में फोर्सफुली जो है वेंट्रिकल में आ गई। इस पर्टिकुलर मोमेंट को मैं क्या बोल रहा हूं, एट्रियल सिस्टोल। इसे मैं एक और चीज बोलता हूं, फोर्स्ड फिलिंग, और ये फोर्स्ड फिलिंग वेंट्रिकल के अंदर ब्लड की हो रही है। इस मोमेंट पे आपको ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व जो खुली थी, ये नेचुरली खुली थी पहले, ये जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन ये खत्म होगा, इसने फोर्स किया, कॉन्ट्रैक्शन ये खत्म होगा, अब ये क्लोज हो जाएंगी। तो आफ्टर एट्रियल सिस्टोल, जैसे ही एट्रिया पूरी तरीके से कॉन्ट्रैक्ट करके रिलैक्स होना चाहेगा, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्व क्या हो जाएंगी, क्लोज हो जाएंगी। और इसके क्लोजर की वजह से मुझे सबसे पहले साउंड सुनने को मिलेगी, लब साउंड। ये लब साउंड जो होती है वो थोड़ी सी डल होती है, सुनने में उतनी क्लियर नहीं होती जितनी डब होती है, लेकिन इसका जो ड्यूरेशन है वो ज्यादा होता है, तो ज्यादा देर तक ये सुनती है, 0.15 सेकंड। क्या ये टाइमिंग याद करनी है? बिल्कुल नहीं करनी, कोचिंग में हम पढ़ाते हैं, बट डेफिनेटली हम कोचिंग में जब पढ़ाते हैं तो बहुत ज्यादा पढ़ाते हैं, इतने की जरूरत होती नहीं है। ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड वॉल्व जो है वो क्लोज होती है। अब ये एवी नोड से सिग्नल, डेफिनेट सी बात है कि आगे बंडल ऑफ हिस, देखिए जरा यहाँ पे, बंडल ऑफ हिस तक पहुंचेगा, परकिंजे फाइबर तक पहुंचेगा, और वेंट्रिकल क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा। अब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन की बात कर लेते हैं। वेंट्रिकल ने कॉन्ट्रैक्ट किया और ब्लड को, ये तो बंद हो गई, ब्लड को पुश कर कर किसके थ्रू भेजा जाएगा, सेमी लूनार वॉल्व के थ्रू। किस में भेजा जाएगा भाई, अरोटा में भेज दिया या फिर पल्मोनरी आर्टरी में भेज दिया। तो मेरे पास क्या चीज आई, फिर मेरे पास में आया वेंट्रिकुलर सिस्टोल, और वेंट्रिकल सिस्टोल में मैं पुश कर रहा हूं, यानी मतलब हार्ट क्या कर रहा है, पुश्ड आउट ब्लड थ्रू आर्टरी, है ना भाई, चाहे पल्मोनरी आर्टरी हो चाहे अरोटा हो, है तो आर्टरी। जैसे ही वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा, खत्म होगा, जैसे ही वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन क्या होगा, खत्म होगा। इस दौरान वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन जब चल रहा है, इस दौरान तो सेमी लूनार वॉल्व क्या हो गई, खुल गई। ये खुल गई तभी तो, ये अभी क्या है, खुली हुई है, तभी तो ब्लड इसमें से फ्लो कर पा रहा है। वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन जैसे ही एंड होगा, आफ्टर वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन या वेंट्रिकुलर सिस्टोल, सेमी लूनार वॉल्व्स जो होंगी, वो क्या हो जाएंगी,
क्लोज होंगी और क्लोज होने की वजह से हमें साउंड मिलेगी डब, जो कि एक शार्प साउंड है, ज़्यादा जल्दी सुनती है लेकिन टाइम ड्यूरेशन इसका कम होता है। अब आता है यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात। देखिए, एट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकुलर सिस्टोल और वेंट्रिकुलर सिस्टोल, एट्रियल सिस्टोल के बाद में वेंट्रिकुलर सिस्टोल और इसके बाद में अब गैस करिए क्या आएगा? जॉइंट डायस्टोल। कहानी की शुरुआत कहाँ से की थी? जॉइंट डायस्टोल से करी थी। और जॉइंट डायस्टोल में याद करिए कि क्या हुआ था। ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड वॉल्व ओपन थी और सेमीलुनार वॉल्व्स क्या थी? क्लोज थी। अब सेमीलुनार वॉल्व्स तो क्लोज हो गई, तभी तो हमारे पास कौन सा साउंड आया? डब वाला आया। लेकिन ये जो क्लोज वॉल्व थी अपनी ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड, ये कैसे खुली? तो इसे ऐसे समझिए, मैं फिर से बनाता हूं। इस मोमेंट पे कुछ ऐसा हो रहा है, ये ट्राइकस्पिड और ये सेमीलुनार वॉल्व, ये जैसे ही क्लोज होती हैं, अभी तक ये क्या थी? क्लोज थी। ये जैसे ही क्लोज होती हैं वैसे ही ये खुल जाती हैं। इसे ऐसे समझो, एट्रिया के अंदर का प्रेशर और वेंट्रिकुलर के अंदर का प्रेशर, जैसे ही ये दोनों की दोनों वॉल्व बंद होती हैं, प्रेशर का डिफरेंस है। एट्रिया में प्रेशर ज्यादा है, वेंट्रिकुलर में प्रेशर कम है। अब ये प्रेशर कम क्यों हुआ? क्योंकि अभी अभी वेंट्रिकल ने ब्लड को पुश आउट किया है। ब्लड जैसे ही यहाँ से खाली होगा, वेंट्रिकल क्या होगा? प्रेशर कम फील करेगा। एट्रिया में एज वेल यहाँ से लगातार ब्लड आता जा रहा है, राइट। इस वजह से प्रेशर जो है एट्रिया का वो बढ़ेगा और इस बढ़े हुए प्रेशर के डिफरेंस की वजह से अल्टीमेटली आपको क्या देखने को मिलेगा कि ये जो वॉल्व हैं ये खुल जाएंगे। सो ड्यू टू प्रेशर डिफरेंस, opening of tricuspid and bicuspid valve occurs. Very very important. ऐसी स्टेज कार्डियक साइकिल में, ऐसी स्टेज जिसके अंदर चारों चेंबर का प्रेशर बराबर हो जाता है, उस स्टेज को मैं बोलता हूं डायास्टेसिस। क्या नीट के लिए इंपॉर्टेंट है? नहीं, बट किसी कोचिंग में कि जब सीरीज दोगे ना, टेस्ट सीरीज, तब कहीं मिल सकता है। व्हेन प्रेशर ऑफ ऑल द चेंबर्स आर सेम। ओके, तो प्रेशर के डिफरेंस की वजह से, अगर जिसको अभी भी बात समझ में नहीं आई हो तो कभी नोटिस किया है कि आपके कमरे में बंद है, खिड़कियां आपने बंद कर रखी हैं और गेट भी जैसे आप बंद करते हो वैसे ही खिड़की बज पड़ती है। वो भी किस वजह से होता है? प्रेशर के डिफरेंस की वजह से होता है। तो आई होप इतना तो आपको अभी तक समझ में आया होगा। चलिए एक बार चार्ट पे वापस चलते हैं और यहाँ पे मैं आपको बोलता हूँ कि मार्किंग करनी है कि कौन सी साउंड कब आएगी। तो मुझे इस पूरे चार्ट में कब लब सुनेगी और कब डब सुनेगी, तो अगर मैं देखूं कि एट्रिया सिस्टोल यहाँ पे किया, एट्रिया सिस्टोल करते ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल करने जाएगा और वेंट्रिकुलर सिस्टोल जब, मतलब एट्रिया का सिस्टोल जब खत्म होता है या वेंट्रिकुलर का सिस्टोल जब शुरू होता है, यहाँ कहीं मुझे लब साउंड सुनेगी। ओके, और जैसे ही वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन खत्म होता है, यानी यहाँ कहीं मुझे डब साउंड सुनेगी। तो ये पोजीशन चार्ट पे लब और डब की, ये भी आप बना सकते हैं। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, देखो जरा। एट्रिया के सिस्टोल के बाद में, आफ्टर, तो एट्रिया के सिस्टोल के बाद में लब, वेंट्रिकुलर के सिस्टोल के बाद में सेमीलुनार वॉल्व क्लोज होगी ना, वेंट्रिकुलर ने यहां से ब्लड पुश किया, फिर ये एकदम से ऐसे बंद हो गई। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल ये रहा, उसके बाद में ये डब। तो लोकेशन भी आपको चार्ट पे समझ में आ गई होगी। जल्दी मैं वीडियो यहाँ पे लेके आऊँगा ईसीजी का। ईसीजी का एक वीडियो हमारे चैनल पे है, बट वो उतना ज़्यादा कंसेप्चुअली डेप्थ का नहीं है, तो उसमें हम और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट करेंगे और फिर वो वीडियो मैं अपने चैनल पे लेके आऊँगा। इस वीडियो में
2-3 पॉइंट्स और हम डिस्कस कर लेते हैं जो मेरे हिसाब से नीट में इंपॉर्टेंट है। वैसे वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है ऑलरेडी, कोई बात नहीं। कुछ बात कर लेते हैं वॉल्यूम्स के बारे में। क्या होता है वॉल्यूम्स? देखो भाई, मैं बोलूं कि जैसे ही जो रिलैक्सेशन है वो खत्म हुआ तब कितना ब्लड आया, उसे मैं बोलता हूं एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, यानी कितना ब्लड है। ये होता है 120 ml पर वेंट्रिकुलर, यानी एक वेंट्रिकल की बात चल रही है। जैसे ही सिस्टोल खत्म हुआ कितना ब्लड है, इसे मैं बोलता हूं 50 ml पर वेंट्रिकुलर। ध्यान से सुनना भाई, जॉइंट डायस्टोल के बाद में कितना ब्लड था? 120 ml था। सुनो जरा, यहाँ पे इस पॉइंट पे 120 ml ब्लड है। मैं मिटा देता हूं, इसे दूसरे कलर से लिखता हूं। हाँ, इस पे 120 ml ब्लड है। जैसे ही कॉन्ट्रैक्शन खत्म हुआ, यानी एंड सिस्टोलिक, सिस्टोल के एंड होने पे लगभग यहाँ पे कितना ml ब्लड है हार्ट में? 50 ml है। तो कितना पंप कर दिया? 120 था, बचा कितना? 50। तो जाहिर सी बात है कितना पंप हो गया। तो अगर मैं EDS में से EDV में से एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम में से एंड सिस्टोलिक वॉल्यूम माइनस कर दूं तो मेरे पास क्या आ जाता है? कितना वॉल्यूम ऑफ ब्लड हार्ट ने बाहर निकाला पुश कर कर। तो 120 माइनस 50 इज इक्वल टू 70 ml, और ये एक वेंट्रिकल जो है निकालता है। ओके, इंटरेस्टिंग भाई। जैसे ही रिलैक्सेशन खत्म हुआ, हार्ट में पूरी तरीके से ब्लड फिल हो गया, तो कितना ब्लड है? 120 ml है एक वेंट्रिकल में। जैसे ही हार्ट ने कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद में कितना ब्लड बचा? 50 ml। तो आपको एक बात भी यहाँ पे भी समझ में आ जाएगी कि यहाँ पे लगभग बीट करने के बाद, यानी वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन के बाद भी 50 ml ब्लड बच जाता है, और 70 ml इसने यहाँ पे पुश कर दिया। दिस इज स्ट्रोक वॉल्यूम। ओके, एक और टर्म कार्डियक आउटपुट विच इज वेरी इजी। कार्डियक आउटपुट क्या होता है कि एक वेंट्रिकल टोटल अमाउंट ऑफ ब्लड कितना सर्कुलेट कर देता है 1 मिनट के अंदर। तो भाई कार्डियक आउटपुट कैसे निकालते हैं? स्ट्रोक वॉल्यूम मल्टीप्लाई हार्ट बीट। 1 मिनट की बात चल रही है तो 70 ml के आसपास जो है एक बार में निकलता है ब्लड। तो 72 में कितना निकलेगा? लगभग 5000 ml या फिर 5 लीटर अप्रोक्स जो ब्लड है वो ईच वेंट्रिकल pushes out in 1 minute. This is cardiac output. दोनों ही चीज़ों पे डिपेंड करता है, स्ट्रोक वॉल्यूम पे भी और हार्ट बीट पे भी। किसी भी एक चीज़ को चेंज कर दोगे तो कार्डियक आउटपुट में क्या आ जाएगा? चेंज आ जाएगा। न्यूमेरिकल्स आते हैं इसके बेस पे। 3 चीज़ें हैं, कोई भी 2 दी गई होती हैं, तीसरी पूछी हुई होती है। तो ऐसे क्वेश्चंस आप ज़रूर कर लेने चाहिए, इतना आपका जो कंसेप्ट है वो क्लियर होना चाहिए। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। ऑलमोस्ट 25 मिनट्स से 30 मिनट्स की वीडियो हो चुकी होगी। पूरी वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखी है तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आप अपनी स्टडीज़ को लेकर सीरियस हो। थैंक यू सो मच। आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं आपको कौन से वीडियोस चाहिए। मैं उन वीडियोस पे पूरी कोशिश करूँगा जल्द से जल्द वीडियो लाने की उन टॉपिक्स पे। एंड सब्सक्राइब दिस चैनल एंड all the very best for your exams. Thank you so much.